बेबी रुखसार हैं। देखिए, बच्चे को ये वैक्सीनेशन के लिए लेके आए हैं, जिसमें बीसीजी, ओपीवी, हेपेटाइटिस बी वैक्सीन पड़ चुका है। वैक्सीनेशन तो पड़ गया है, लेकिन ठंड का मौसम है, तो ठंड के मौसम में सबसे इम्पोर्टेंट है कि इनका पैर ढका होना चाहिए और इनका सर ढका होना चाहिए। ये दोनों पार्ट को हमेशा हमेशा, दिन हो या रात हो, इस पोर्शन को हमेशा ढक करके रखें। ठीक है, जो हाइपोथर्मिया से बच्चे को बचाता है। इसके ढकने के अलावा इस सर को और पैर को भी ढकना बहुत जरूरी है। थैंक यू।